We start with the first chapter, that is circular motion. In our physics, we have different types of motion. Okay. I have classified them as one-dimensional motion, two-dimensional motion, and 3D motion. बात सुना है? ऐसे तो classification दूसरा भी है, translational motion, linear motion. That category I am not going into. One-dimensional motion was motion in a straight line or free fall under gravity. Okay. Two-dimensional motion comes in two categories. One is projectile motion or we can say circular motion. The 2D motion. 2D motion matlab x or y coordinates saath mein change honge. X1, Y1, X2, Y2, X3, Y3, X4, Y4. So we are going to study a part of two-dimensional motion today, that is which motion? Circular motion. Three-dimensional motion and motion in space, where X coordinate, Y coordinate and Z coordinate, the three of them are changing at that instant. Circular motion ke kinematics aaj hum padhenge. दो टाइप के डिवीजन होते हैं, वन इज काइनेमैटिक्स एंड अदर इज डायनेमिक्स. काइनेमैटिक्स का मतलब होता है द स्टडी ऑफ मोशन. सो वी आर गोइंग टू डू स्टडी ऑफ सर्कुलर मोशन टुडे. नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे डायनेमिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन. डायनेमिक्स मतलब उसका कारण, द कॉज. सर्कुलर मोशन किस कारण होता है? जैसे हमने 11th स्टैंडर्ड में लीनियर मोशन के बारे में पढ़ा, सबसे पहले हमने काइनेमैटिक्स पढ़े. कौन से टर्म्स इन्वॉल्व होते हैं उसमें बेटा? एस होता है, यू होता है, वी होता है, ए होता है, टी होता है, ये सब चीज हमने पढ़ी है. और हमने फिर फॉर्मूलाज बनाए, एस इज यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस 2as, स्पीड इज डिस्टेंस अपॉन टाइम. ये क्या था? ये इसको कहते हैं काइनेमैटिक्स. डायनेमिक्स क्या होगा? डायनेमिक्स उसका कॉज होगा. What is the cause of motion? Force. याद है 11th standard में एक chapter था force नाम का. Actually it means dynamics of motion. अच्छा force या तो torque के रूप में होगा या तो force के रूप में होगा. Torque होगा तो वो rotate कराएगा, force होगा तो linear. और उसमें अलग अलग categories आती है, impulse की category आ गई. Understand what's happening? वैसे ही टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी काइनेमैटिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन. आई एम स्टार्टिंग विद द डेफिनेशन. सर्कुलर मोशन इज डिफाइंड एज मोशन ऑफ पार्टिकल अलोंग द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल. Motion of the particle along the circumference of the circle is called as circular motion. Means if I take a circle and if I take one particle, is that time zero? What do you mean by time zero? The time when you start observing him. Ye to ghoom hi raha tha. जब मैंने उस पर देखा, उसको देखा एट टाइम जीरो, ही वाज हियर, ही वाज एट ए, ही वाज एट ए. नाउ ही इज मूविंग एंटी क्लॉकवाइज एंड कमिंग टू बी. एंड कैन आई से दिस इज टाइम टी? कुछ समय बाद वो बी पर आ गया. मोशन ऑफ द पार्टिकल अलोंग द सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल इज कॉल्ड एज सर्क्यूलर मोशन. सो दिस इज वन पार्टिकल is moving along the circumference of the circle and that motion is termed as which motion beta? Circular motion. It is a complex motion. इधर ध्यान देना है. अच्छा सबसे पहली बात, क्या ये जो चीज है उसका नाम बॉडी है कि पार्टिकल है? What is the name I have given you over here? Particle.
Can I say motion of the body along the circumference of the circle is called a circular motion? No. बॉडी और पार्टिकल में फर्क है. फिजिक्स में बॉडी कब लेते हैं और पार्टिकल कब लेते हैं, आई टेल यू. सपोज आई एम योर, आई वॉक टू स्टेप्स, वन टू. कैन आई से द डाइमेंशंस व्हिच आई हैव कवर्ड आर कंपेरेबल टू द साइज ऑफ माय बॉडी? तो आई विल बी ट्रीटेड इन फिजिक्स एज अ बॉडी. बट इफ आई वॉक from here till Bombay Central Station, can I say the size of my body is negligible comparatively to the path? I will be treated as a point. Earth kitna bada hota hai, Earth. But when it moves around the sun, can I say the dimensions of the circumference are very large comparatively to the size of the Earth? So Earth is treated as a particle. मोशन ऑफ द मून अराउंड द अर्थ, मून कितना छोटा होता है, बड़ा होता है. बट नॉर्मली ओवर हियर द पाथ द सर्कमफेरेंस इज सो बिगर दैट द साइज ऑफ द मून इज वेरी स्मॉल कंपैरेटिवली टू द सर्कमफेरेंस. इसके लिए वो चीजों को हम क्या पकड़ते हैं, पॉइंट या पार्टिकल. बात समझ में आ गई? सो मोशन ऑफ पार्टिकल अलोंग द सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल इज कॉल्ड एज सर्क्यूलर मोशन. तो यहां पर था a पर टाइम जीरो पर, फिर टाइम t पर यहां पर आ गया, फिर टाइम t1 पर इधर आ गया, फिर t2 पर इधर आ गया, फिर t3 पर इधर आ गया. वी आर स्टार्टिंग विद द टर्म्स. ये सबसे पहला टर्म था, दैट वाज सर्कुलर मोशन. इसमें दो कैटेगरीज है, वो मैं आपको लेक्चर 2 में बताऊंगा. अभी फिलहाल वी आर स्टार्टिंग अबाउट द बेसिक टर्म्स. सेकेंड टर्म विच आई वॉन्ट टू डिस्कस इज रेडियस वेक्टर, आर बार. व्हाट इज रेडियस वेक्टर बेटा? मैथमेटिक्स वालों ने रेडियस कैसे बताया आपको? रेडियस क्या होता है? व्हाट इज रेडियस? द लाइन जॉइनिंग फ्रॉम द सेंटर टू द सर्कमफेरेंस. एक आना. फिजिक्स वालों ने कहा रेडियस जो है वो स्केलर नहीं होता है, वो वेक्टर होता है. वेक्टर चीज है, क्या होती है बेटा? वेक्टर मतलब क्या? वेक्टर विल हैव मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन. तो ये चीज के पास मैग्नीट्यूड भी होगा, डायरेक्शन भी होगा. आई विल गिव यू द डेफिनेशन, देन वी विल डिस्कस. रेडियस वेक्टर इज डिफाइंड एज द लाइन जॉइन फ्रॉम सेंटर ऑफ द सर्कल टू पोजिशन ऑफ पार्टिकल at that instant. Position of particle at that instant. ध्यान देना इधर. At time zero पर वो इधर था, तो मैं center से एक line बनाऊंगा. Okay? Which is the line joining from the center of the circle to the position of the particle at that instant pointing over here. इसको हम कहेंगे रेडियस वेक्टर. इट इज कॉल्ड एज आर बार. मतलब इस समय पार्टिकल इधर है, इसको वेक्टर्स की लैंग्वेज में कहेंगे. ये जो है वो एक पोजीशन वेक्टर है, विच गिव्स द पोजीशन ऑफ द पार्टिकल एट दैट इंस्टेंट. इसका काम क्या है? ये क्या काम करता है बेटा? ये काम करता है, किसका काम करता है? कमान पोजीशन वेक्टर. मतलब ये बताता है कि पार्टिकल अब कहां है. अब इधर है, फिर इधर है, फिर इधर है, फिर इधर है. इधर रेफरेंस क्या लिया गया हमने? कहां से मेजर कर रहे हैं हम लोग? सेंटर से. सो कैन आई से दिस इज माय डेटम और माय रेफरेंस, एंड फ्रॉम द रेफरेंस वी आर मेजरिंग द रेडियस वेक्टर फ्रॉम द सेंटर ओके टू द सर्कमफेरेंस. हमने बताया आपको ये रेडियस वेक्टर है. वेक्टर का मतलब होता है इसके पास मैग्नीट्यूड भी होगा एंड डायरेक्शन. मैग्नीट्यूड क्या होता है? इसका आर हर जगह पर आर ही रहेगा ना बेटा. सपोज ये 1 मीटर है, तो 1 मीटर 1 मीटर 1 मीटर, तो रेडियस मैग्नीट्यूड विल रिमेन द सेम. क्योंकि अगर मैग्नीट्यूड सेम नहीं होगा तो वो सर्कल ही नहीं होगा, फिर वो कोई कर्विलिनियर मोशन होगा. सर्कल होने के लिए रेडियस का मैग्नीट्यूड होना कॉन्स्टेंट होना चाहिए, एंड डायरेक्शन
is along the radius away from the center. What is the direction of radius vector? Along the radius away from the center. Away from the center. Achha, time t par wo idhar aa gaya. So where will be the radius vector? Can I say the radius vector will be this way, beta? The line joining from the center of the circle to the position of the particle at that instant. Can I say this is r bar again? Can anyone tell me, is this r bar and this r bar equal? When are two vectors said to be equal? When they have the same magnitude and the same direction. Kya dono ka magnitude same hai? Haan, same hai. Kya dono ka direction same hai? Nahi, same nahi hai. Toh isko hum likhenge r1 bar aur isko hum likhenge r2 bar. Aur can I say r1 bar is not equal to r2 bar? But I can write that r1 bar ka magnitude and r2 bar ka magnitude is what? The same, which is common name r. What is the radius vector defined as? The line joining from the center of the circle to the position of the particle at that instant. It is a position vector, means it gives the position of the particle at that instant. Idhar hai, idhar hai, idhar hai, idhar hai, idhar hai, bata raha hai. Har moment par radius vector change ho raha hai. Okay, chahe wo chota time ho ya bada time ho. Matlab 0.1 second mein idhar se idhar aa gaya. So radius vector will change. 1 hour mein idhar se idhar aaya, to bhi position vector change hua. So it is giving you the position of the particle at any instant of time. Are you all getting it? Radius vector and direction kya hai iska? Direction kya hai beta? Along the radius away from the center. Ye uska direction hai. Everyone is okay with this thing? This is a radius vector. Teesra definition hum padhte hai. Ye clear ho gaya? Third definition which I am studying is termed as angular displacement. हमारे लीनियर मोशन में क्या था बेटा? डिस्प्लेसमेंट. इधर हो गया एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इज डिनोटेड बाय द लेटर थीटा बार. थीटा बार मींस इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी. आई विल राइट द डेफिनेशन, वी विल डिस्कस इन डिटेल. सुना दीपा? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इज डिफाइंड एज द एंगल ट्रेस्ड by the radius vector at center of the circle. Suno, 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 baat idhar, please. Idhar tha time zero par, time t par idhar aa gaya. Can I say the radius vector is tracing an angle at the center, because center reference hai hamara. So the radius vector is tracing some angle over here. Can I say how much is the angle over here? Let the angle over here be how much, beta? Theta. This theta is termed as angular displacement. The angle traced by the radius vector where? At the center of the circle. एक चक्कर लगाएगा तो कितना डिग्री? 360. आधा चक्कर लगाएगा, क्वार्टर चक्कर लगाएगा, नहीं हमको पता है, मगर ये डिग्री में नहीं होता है बेटा. फिजिक्स वाले कहते हैं ये जो होता है वो रेडियंस में होता है. सो एंगल ट्रेस बाय द रेडियस वेक्टर एट द सेंटर ऑफ द सर्कल इज टर्म्ड एज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. बट इतना आसान नहीं है. ओके, इट इज एक्सप्रेस्ड इन रेडियंस. इट इज मेजर्ड इन radians. In one revolution it is equal to how many radians, beta? 2 pi radians, which is 360 degree. No, padha hai na 11th standard mein, pata hai sabko, pata. So angular displacement, acha koi bata sakta hai ye formula kya rahega? Idhar aa jao beta, please. Ye formula kya rahega? Ye theta hai, ye r hai. Iska magnitude kya hai? R hai na. Iska bhi magnitude kitna hai? R hai. Can I say arc ka length is S? Relation pata hai humko, S
थीटा और आर के बीच में. सो कैन आई से व्हाट इज द फॉर्मूला, कैन आई से एंगल ट्रेस्ड कमॉन इज व्हाट आर अपॉन रेडियस. पता है कि नहीं, व्हाट इज एंगल ट्रेस्ड थीटा एस आर. सो एस विल बिकम आर थीटा. ये फॉर्मूला मालूम है. अच्छा कोई बता सकता है ये स्केलर फॉर्म है क्या वेक्टर फॉर्म है? कौन सा फॉर्म है? दिस इज स्केलर. मैं यहां से मेन स्टोरी शुरू होती है. मगर सर यू हैव रिटन दिस इज वेक्टर थीटा. तो थीटा नहीं लिखा मैंने, क्या लिखा बेटा? थीटा. हाँ देखिए बराबर सर, ये तो स्केलर फॉर्म है. स्केलर और वेक्टर आप डिफाइन कैसे करते हो सर? ये तो स्केलर है, देखेंगे बहुत सारा. हमने क्या बनाया, हमने क्या बोला, ये कौन सा क्वांटिटी है? वेक्टर. नाउ आई विल गिव यू अ कंडीशन व्हिच आई विल गोइंग टू एक्सप्लेन राइट नाउ कि वेक्टर कब होगा, स्केलर कब होगा. लिसन, आई एम राइटिंग द कंडीशन हियर. कैन आई से इफ इट इज फाइनाइट टाइम, फाइनाइट टाइम इट इज अ स्केलर क्वांटिटी. मतलब यहां से यहां पे जाने के लिए अगर ज्यादा टाइम लगा उसको, तो ये जो थीटा रहेगा वो स्केलर रहेगा, उसके पास डायरेक्शन नहीं होगा. एंड इफ इट इज इनफाइनाइट सिमिल टाइम, इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी. इनफाइनाइट सिमिल मतलब वेरी छोटू, वेरी स्मॉल टाइम. मतलब यहां से यहां तक जाने के लिए अगर टाइम बहुत छोटू सा है, टेंडिंग टू जीरो, तो ये वेक्टर है. अच्छा ये क्या बात हो गई, बड़ा टाइम होगा तो इट इज स्केलर, छोटा टाइम होगा तो इट इज वेक्टर. हाउ कैन यू एक्सप्लेन दिस? बात समझ नहीं आ रही है. यू वॉन्ट टू एक्सपेक्ट, यू एक्सेप्ट, बट हमको बात समझ नहीं आएगी तो हम सोचते रहेंगे. हमने आपसे क्या कहा, सब बुक्स में क्या लिखा है कि बड़ा टाइम रहेगा तो ये स्केलर है, छोटा टाइम रहेगा तो ये वेक्टर. मतलब बड़ा डिस्प्लेसमेंट रहेगा तो ये स्केलर है, छोटा डिस्प्लेसमेंट रहेगा तो ये. अरे बेटा छोटा टाइम रहेगा तो डिस्प्लेसमेंट भी कम होगा ना, बड़ा टाइम रहेगा तो डिस्प्लेसमेंट भी ज्यादा होगा. ओके, यू फिट दिस इन योर माइंड, देन आई विल गिव यू अ डेमोंस्ट्रेशन बाय विच यू I'll explain it to you that finite time, बड़ो time होगा तो ये scalar है, छोटो time होगा तो ये vector है. बड़ो displacement होगा तो ये scalar है, छोटो displacement होगा तो ये vector है. एक ही चीज के दो scenarios, कभी scalar, कभी अब तक हमने ऐसा चीज देखा नहीं है. भाई current कौन सा quantity है बताओ मुझे? Scalar. ऐसे कभी scalar है कभी vector, ऐसा नहीं होता. ये तो कभी स्केलर है कभी वेक्टर है. नाउ जस्ट पे अटेंशन. यस, अभी मैं आपको एक डेमोंस्ट्रेशन बताऊंगा जिससे आपको पता चलेगा ये बड़ो डिस्प्लेसमेंट होगा तो ये स्केलर है, छोटो डिस्प्लेसमेंट होगा तो ये वेक्टर. हाउ? लिसन अप, दिस बुक कैन रोटेट अबाउट हाउ मेनी एक्सिस? थ्री. वर्टिकल एक्सिस, हॉरिजॉन्टल एक्सिस एंड जेड एक्सिस. बेटा देखो ना यार, वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस. अरे बोलो, वाई एक्स जेड. मैं इसको घुमाऊंगा दो एक्सिस पर 90 डिग्री, बड़ो डिस्प्लेसमेंट. ये फिजिक्स आपको दिख रहा है ना सामने, फिजिक्स सुनो. मैं घुमाऊंगा इसको ए बार, कौन सी एक्सिस पर घुमाया? वर्टिकल एक्सिस. ए बार, फिर अभी ये एक्सिस पर घुमाऊंगा, इसको नाम दूंगा बी बार. तो दिस इज ए बार प्लस बी बार. कितना डिग्री घुमाया मैंने? इसका 90 और इसका 90, तो कितना हो गया? वट एवर इट इज, कैन आई से दिस इज ए बार प्लस बी बार? वेयर इज द फिजिक्स पॉइंटिंग डाउन? मतलब रिजल्टेंट कहां आया मेरा? नीचे. यार ना फिजिक्स कहां पॉइंट कर रहा है बेटा? नीचे.
देखो फिर से, ए बार बी बार कहां पर आया फिजिक्स पॉइंटिंग? नीचे। अभी मैं कर रहा हूं बी बार प्लस ए बार, ज्यादा आ रहा है। ओके, ये पहले क्या किया, ए बार प्लस बी बार। अभी मैं करूंगा बी बार प्लस ए बार, बी बार मतलब ऐसे घुमाऊंगा, फिर ऐसे घुमाऊंगा ए बार। देखो ना, बी बार ए बार, फिजिक्स कहां पॉइंट कर रहा है? इधर। पहले क्या किया मैंने, ए प्लस बी, फिजिक्स कहां पॉइंट करा? नीचे। अभी मैं क्या करूंगा, बी प्लस ए, फिजिक्स कहां पॉइंट करा? इस तरफ। इज ए बार प्लस बी बार इक्वल टू बी बार प्लस ए बार। इस लॉ को क्या कहते थे फिजिक्स में? कम्यूटेटिव लॉ। इज बड़ो डिस्प्लेसमेंट ओबेइंग कम्यूटेटिव लॉ? नो। So it is thrown out of the category of vectors and put in which category? Beta, scalar. You're not obeying laws. Brother, if you don't obey laws, get out of my category. Current bhi aise hi tha. Current laws obey nahi kar raha tha. Kya tha? Do current opposite direction mein aata to add obey jata hai. I1 plus I2, I3. Magar vectors in opposite direction will subtract. Ye to add ho raha hai. तो करंट को भी फेंक दिया हमने, वो कहते गेट आउट फ्रॉम योर कैटेगरी, स्केलर बन जाओ। वैसे इसको भी ए बार प्लस बी बार और बी बार प्लस ए बार, रिजल्टेंट सेम नहीं आया सेम जगह पर, तो इसको हमने क्या पकड़ लिया बेटा? अभी हम छोटों की बात करते हैं, छोटों डिस्प्लेसमेंट। सुनना बात, फिजिक्स, अभी छोटा डिस्प्लेसमेंट, पहले मैंने कितना डिस्प्लेसमेंट करा बड़ा, 90 डिग्री वाला। अभी सुनो, छोटा डिस्प्लेसमेंट ए बार, छोटा ए बार बी बार, ए बार बी बार किसकी तरफ पॉइंट कर रहा है? इसकी तरफ पॉइंट कर रहा है। देखो फिर से, ए बी इसकी तरफ। अभी देखो दूसरा, अभी क्या करूंगा मैं, बी प्लस ए, बी बी ए, यू अगेन लुक, ए बी बी ए, क्या हुआ? Is A plus B equal to B plus A? Is it obeying commutative law? Yes, sir. So, in finitesimal in a displacement or in finitesimal time, it is which quantity, beta? A vector quantity, because it is obeying the laws of vectors. वो वही कह सकते हैं कि अगर ये time बड़ो रहेगा, बड़ा time रहेगा, तो ये scalar बनेगा। और अगर ये time छोटा रहेगा, तो ये क्या बनेगा? अरे राइट नाउ आई एक्सप्लेन, अगर ये टाइम बड़ा रहेगा तो फाइनाइट रहेगा, तो ये क्या बनेगा? स्केलर। तो जनरल फॉर्मूला अप्लाई हुआ, एस इज इक्वल टू आर थीटा। मगर अगर ये टाइम छोटा सा टाइम रहेगा, इनफाइनाइट सिमिल टाइम रहेगा, तो ये जो थीटा रहेगा वो हो जाएगा थीटा बार, एंड द फॉर्मूला विच इज एस इज आर थीटा विल बी कन्वर्टेड इन टू डेल्टा एस बार विल बी डेल्टा थीटा बार क्रॉस आर बार। ये इसका कौन सा फॉर्म है बेटा? ये उसका वेक्टर फॉर्म। गेटिंग इट? व्हाट्स अप? ये आपको याद करना है, डेल्टा एस बार इज डेल्टा थीटा बार क्रॉस आर बार। डोंट राइट आर बार क्रॉस डेल्टा थीटा बार, बिकॉज ए क्रॉस बी इज नॉट बी क्रॉस ए। तो जैसे फॉर्म है वैसे याद रखना, डेल्टा थीटा बार इज डेल्टा आर, डेल्टा एस बार इज डेल्टा थीटा बार क्रॉस। यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट्स अप? Okay. The formula which came was delta S bar is delta theta bar cross R bar. ये कौन सा quantity है बेटा? एक vector है. Vector के पास कितनी चीजें होती हैं? Magnitude ये formula. मतलब आप अगर इससे bar निकाल देंगे तो formula क्या बनेगा? Delta S is R delta theta. वो उसका magnitude form है. Vector है मतलब इसके पास दो चीजें, magnitude and direction. Direction over here, direction of this theta is there. अगर finite है तो ये scalar है, बड़ो है तो ये scalar है, छोटो time है तो ये vector है, vector के पास direction होगा. The direction of angular displacement is given by राइट हैंड थंब रूल. इधर ध्यान देना, ये इंपॉर्टेंट है. व्हाट इज राइट हैंड थंब रूल? दिस इज द
y-axis, x-axis and z-axis. सुनो इधर, and this is the circle. Circle is located in the xz plane. भाई imagine एक table रखा है, table के ऊपर circle है, ऐसे particle ऐसे horizontal circle में जा रहा है, ऐसे जा रहा है. Vertical circle यहाँ पर हमने vertical circle बनाया ना ऐसे. समझ में आ रही है बात? ये xz plane है. Suppose particle time zero पर इधर था, A पर था, A पर, तो radius vector ऐसे रहेगा. यहाँ से यहाँ तक ना ये सेंटर है ना बेटा, तो ये रेडियस वेक्टर है, इसका मैग्नीट्यूड क्या रहेगा? R बार, R R लेंगे हम लोग, A पर आ गए. और हमको वेक्टर जो प्रूफ करना है वो छोटो टाइम के लिए ना, तो मतलब यहाँ से वो यहाँ तक ट्रैवल करके गया इन छोटो टाइम, लेट द टाइम बी डेल्टा टी. डेल्टा मतलब स्मॉल, छोटो टाइम डेल्टा टी. तो अभी पोजीशन वेक्टर कौन सा बना? पोजीशन वेक्टर ये बना बेटा, कैन आई नेम दिस एज बी, कैन आई से दिस इज द एंगल थीटा और दिस इज द एंगल डेल्टा थीटा. बट दिस डेल्टा थीटा बाय दिस फॉर्मूला इज अ वेक्टर एंड विच इज गिवन बाय द डायरेक्शन इज गिवन बाय ऑफ डेल्टा थीटा बार विल बी गिवन बाय राइट हैंड थंब रूल. व्हाट इज राइट हैंड थंब रूल? इमेजिन द एक्सिस ऑफ रोटेशन held in the right hand. सुनना बात इधर, axis of rotation कहाँ है? ये axis of rotation, because the plane of the circle is xz ना, तो axis of rotation ये रहेगा. क्या कहता है right hand thumb rule? Imagine the axis of rotation was hold in the right hand with the fingers curled and the thumb outstretched. If the fingers curled denote the sense of rotation, fingers curled क्या बताएंगे आपके? Sense of रोटेशन. रोटेशन कहां से कहां तक जा रहा है बेटा? ए से बी तक. सेंस ऑफ रोटेशन इज एंटी क्लॉकवाइज. देखो एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, तो सेंस ऑफ रोटेशन इज आल्सो एंटी क्लॉकवाइज. द आउटस्ट्रेच थंब गिव्स द डायरेक्शन ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. मतलब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट किस डायरेक्शन में? इस थंब के डायरेक्शन. सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ डेल्टा थीटा बार. फिर से सुनो. Imagine the axis of rotation held in the right hand with the fingers curled and the thumb outstretched. If the fingers curled denote the rotation A to B, then the outstretched thumb gives the direction of angular displacement. So where is delta theta bar? Upar. Acha, koi bata sakta hai agar particle B se A tak jata to? Down. Aise hota na beta. So where is the direction of delta theta bar? Down. Matlab agar wo anti clockwise jayega to direction upar aayega. Anti-clockwise, what is the direction going to come? Upwards. Clockwise, where is the direction going to come? Downwards. बात समझ में आई? नहीं समझ में आई अब तक? सुनो मेरी बात, मैं तुम लोगों का doubt clear कर पाऊँ. Okay. तो आजकल ऐसे होता है, question also I ask and answer also I give. Okay. Pay attention. तुम्हारे दिमाग में एक question रहेगा कि sir एंगल का डायरेक्शन ऊपर कैसे हो सकता? 30 डिग्री बनाया उसने यहां से यहां तक, 30 डिग्री ऊपर, ऐसे थोड़ी होता है आंसर. नहीं, दिमाग में नहीं आया था क्वेश्चन. मैं अभी आया दिमाग, मैं बोलूं बी से ए तक गया 10 डिग्री, चलो 10 डिग्री नीचे, नीचे कैसे हो सकता है सर? या तो 10 डिग्री क्लॉकवाइज होगा या तो 10 डिग्री एंटी होगा. क्लॉक या तो एंटी ना, ऊपर या नीचे, कहां से आगे, ये तो अजीब है. राइट हैंड थंब रूल क्या बोल रहा है? इमेजिन एक्सिस ऑफ रोटेशन होल्ड द राइट हैंड, फिंगर्स कर्ल्ड थंब आउटस्ट्रेच. इफ द फिंगर्स कर्ल्ड नो द सेंस ऑफ रोटेशन, आउटस्ट्रेच थंब गिव्स द डायरेक्शन ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. एंटी क्लॉकवाइज अपवर्ड, क्लॉकवाइज डाउनवर्ड, ऐसे रटा मारना है इनको, बराबर है? मगर उसको समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है. मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं. सपोज आई एम स्टैंडिंग इन द सिग्नल, सिग्नल इज अ स्कूटर. ओके, द सिग्नल टर्न्स रेड, मींस व्हाट? स्टॉप. Did they tell you to stop? Is written over. I don't want to stop. नहीं भाई, रेड का मतलब होता है स्टॉप. अच्छा, it turns green मतलब? Did they tell you to go? Is written go. भाई वो एक सिग्नल है कि रेड का मतलब रुक जाओ, ग्रीन का मतलब जाओ.
वैसे यहाँ पर भी ये जो है वो डायरेक्शन नहीं है, ये एक सिग्नल है। ऊपर का मतलब होता है एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, नीचे का मतलब होता है क्लॉकवाइज। गेटिंग इट? ये कोई डायरेक्शन नहीं है, हमारी बुक्स में लिखा है डायरेक्शन। जैसे हमने 10th स्टैंडर्ड में जिन लोगों ने पढ़ा है, एक एक क्वांटिटी थी टॉर्क, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट्स आर पॉजिटिव एंड क्लॉकवाइज मोमेंट्स आर नेगेटिव। एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट्स को हमने साइन पॉजिटिव पकड़ लिया और क्लॉकवाइज को हमने क्या पकड़ लिया, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट हमेशा पॉजिटिव होते हैं, ऐसे कुछ नहीं होते। साइन हमेशा पॉजिटिव पकड़ा, क्यों? हमको समझना था। वैसे यहां पर एंटी क्लॉकवाइज का मतलब होता है ऊपर एंड क्लॉकवाइज का मतलब होता है नीचे। ये कौन सा सर्कल है, हॉरिजॉन्टल सर्कल है कि वर्टिकल सर्कल है? अच्छा हम लोग इधर एक्सपेरिमेंट करते हैं, बात सुनो। ये वर्टिकल सर्कल है, राइट हैंड थंब रूल क्या कहता है, इमेजिन एक्सिस ऑफ रोटेशन, होल्ड द राइट हैंड, एक्सिस ऑफ रोटेशन यहां से आ रहा है बेटा, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, ये सर्कल है ना, तो इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या रहेगा, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन रहेगा। सो इमेजिन एक्सिस ऑफ रोटेशन, होल्ड द राइट हैंड विद द फिंगर्स कर्ल्ड एंड द थंब आउटस्ट्रेच्ड, द फिंगर्स कर्ल्ड डिनोट द रोटेशन, रोटेशन ऐसे ही है ना। Then the outstretched thumb gives the direction of angular displacement. So angular displacement will be outward. तो यहाँ पर outward का मतलब होता है anti-clockwise और inward का मतलब होता है clockwise. Outward का मतलब होगा dot and inward का मतलब होगा cross. मगर मेरे को ज़्यादा confuse नहीं करना था, इसलिए मैंने horizontal circle बना दिया। तो outward का मतलब भी होता है anti-clockwise and inward का मतलब भी होता है clockwise. ये concepts याद रखना, because it is based on the total whatever. Okay. After this, will be based on this only. Anti-clockwise upward, clockwise downward. Anti-clockwise outward, clockwise inward. Right? सही? ये चीज़। तो इसका स्केलर फॉर्म भी मिल गया, वेक्टर फॉर्म भी मिल गया, डायरेक्शन भी मिल गया। And the direction is given by which rule, बेटा? Right hand. Okay sir. बात सही? ये मिला एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। अभी हम इसके बाद वाली क्वांटिटी पढ़ेंगे। ओके बात सुनना अभी तक प्लीज। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्लियर हुआ, रेडियस वेक्टर क्लियर हुआ, हम पढ़ते हैं पे अटेंशन एंगुलर वेलोसिटी इज डिनोटेड बाय द लेटर ओमेगा बार। अच्छा रूल वही अप्लाई होगा, बड़ो डिस्प्लेसमेंट बड़ो टाइम स्केलर, छोटो डिस्प्लेसमेंट छोटो टाइम वेक्टर। रूल पूरा होगा फिजिक्स में अप्लाई होगा हमेशा के लिए, वेक्टर छोटा रहे क्योंकि लॉ ओबे कर रहा है। अभी मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेशन दिया था, बड़ा रहेगा तो लॉ ओबे, वो जो डेमोन्स्ट्रेशन है वो ओबे नहीं करेगा तो वो स्केलर की कैटेगरी में आ जाएगा। एंगुलर वेलोसिटी, अच्छा व्हाट इज जनरल वेलोसिटी डिफाइंड एज, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट। लीनियर मोशन में वेलोसिटी इज डिफाइंड एज रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट। एंगुलर वेलोसिटी का डेफिनेशन मैं लिखता हूं, हम लोग डिस्कस करेंगे। इट इज डिफाइंड एज रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। वर्ड क्या आ गया, कौन सा वर्ड लगा दिया हमने, एंगुलर। यस और नो, बात सुनो इधर प्लीज, बात सुनो। एंगुलर वेलोसिटी इज डिफाइंड एज रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। अच्छा वेलोसिटी को डिस्कस करते हैं हम लोग, थोड़ा वेलोसिटी को डिस्कस करते हैं। अच्छा एक पार्टिकल है, उसका डिस्प्लेसमेंट इधर है तो उसका वेलोसिटी भी कहां रहेगा, इधर ही रहेगा यार। मैं अगर ऐसे चल रहा हूं तो मेरा डिस्प्लेसमेंट भी इधर है और वेलोसिटी भी इधर है। ओके You cannot say that displacement इधर है, velocity उधर है, ऐसे क्यों? No. So यहाँ पर मैं क्या कह सकता हूँ कि displacement का direction और velocity का direction same होता है। कौन से motion में? Linear. अभी हम linear की बात करेंगे, फिर उसको convert कर देंगे हम लोग angular motion. अच्छा, velocity दो तरीके की होती है। एक होता है, बोलो जल्दी किसको आता है? Average velocity. Average velocity is defined as total displacement upon total time.
एवरेज वेलोसिटी इज टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन टोटल टाइम. और दूसरा वाला कौन सा वेलोसिटी होता है? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, व्हिच इज डिफाइंड एज रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट विद रिस्पेक्ट टू टाइम. इंस्टेंटेनियस हमेशा छोटू होता है, इंस्टेंटेनियस हमेशा स्मॉल. एट दैट इंस्टेंट इज वेरी स्मॉल. मतलब आप बाइक पर जा रहे हो और आपको दोस्त दिख गया तो आप हाई करेंगे ना उसको ऐसे, एंड यू पास ऑन ऑल्सो. At that time, it's very very small or very very big. Man, very small. At that time, I saw my friend and I waved to my friend. That time interval was very choto sa. बराबर है? वो instantaneous हुआ. और average में आपने total displacement calculate किया upon total time calculate किया, ये तो बड़ो हुआ. तो ये कौन सी category में fit हो जाएगा? Scalar. और ये कौन सी category में fit हो जाएगा? Vector. अभी हमारे उसके अंदर ये स्केलर कैटेगरी और ये वेक्टर कैटेगरी में फिट होगा. ये क्लियर हो गया लीनियर मोशन के बारे में? यस सर. नाउ आई विल कन्वर्ट दिस, ये दिमाग में फिट कर लो. आई विल कन्वर्ट दिस मोशन इनटू एंगुलर मोशन. दो टाइप के ओमेगा रहेंगे, जल्दी बताओ. दो टाइप के ओमेगा रहेंगे, एक रहेगा ओमेगा एवरेज, दैट इज टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन टोटल टाइम. इधर के डिस्प्लेसमेंट का नाम क्या? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. अच्छा, कैन एनी वन टेल मी विल दिस टाइम बी बड़ो और छोटो? बिग. अगर ये छोटो हुआ तो इसे वेक्टर बन जाएगा. नहीं, समझ में आ रही बात? अच्छा, वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है? इसका यूनिट क्या रहेगा? थीटा का यूनिट क्या? जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ. इसे इजी इजी चीज़ है. रेडियन पर सेकेंड. रेडियन पर सेकेंड. मीटर का बदल गया किसमें? रेडियन पर सेकेंड. तो दैट इज ऑल अंडरस्टूड. ओमेगा एवरेज या ओमेगा आई एम राइटिंग इज थीटा बाय टी, व्हिच इज अ स्केलर क्वांटिटी. इसको ओमेगा एवरेज भी कहेंगे बिकॉज टाइम इंटरवल इज बड़ो. कोई बता सकते है एक चक्कर में ओमेगा कितना रहेगा? 2 पाई बाय टी. खाली 2 पाई नहीं, खाली 2 पाई वाज थीटा. तो आई विल राइट इन वन रेवोल्यूशन ओमेगा इज 2 पाई बाय बड़ो टी. ओके, व्हाट इज बड़ो टी? टाइम पीरियड. चलो थोड़ा डिस्कस करते हैं. लेटर तक तो मैं आया ही नहीं हूं, इधर ध्यान दो. What is the difference between छोटो टी एंड बड़ो टी? पता ही नहीं. What is the difference between small t and big t? Big t is time period. चलो मैं बता दूँ. Time taken for one revolution. छोटो टी? ठीक है, नॉट वेस्ट टाइम. इधर छोटो टी एंड बड़ो टी, इधर ध्यान देना, नहीं आता है. ओनली वन पर्सन आंसर इन द होल पूरा कॉन्वर्सेशन. आपको ये बेसिक चीजें नहीं है. स्मॉल टी इज टर्म्ड एज इंस्टेंटेनियस टाइम, टाइम एट दैट इंस्टेंट. मतलब क्या? सुनो इसकी बात. नाम तो ठीक है, इसमें और इसमें फर्क क्या है? सुनो, मैं इधर आई एम स्टैंडिंग हियर. यहां से वहां तक जाने के लिए सपोज 3 सेकेंड लगेगा. 1, 2, 3, दिस इज बड़ो टी टाइम पीरियड पूरा. छोटो टी क्या रहेगा? छोटो टी कैन बी 1 सेकेंड ऑल्सो, 2 सेकेंड ऑल्सो, 3 सेकेंड ऑल्सो, व्हेन यू ऑब्जर्व, टाइम ऑफ ऑब्जर्वेशन. मैं और एक एग्जांपल देता हूं. व्हाट इज द टोटल टाइम पीरियड ऑफ दिस लेक्चर? 1.5 आवर. उसमें से तुम लोग लेट आए, बात अलग है. ओके, टोटल बड़ो टी इज 1.5 आवर. ओके, अभी 1 आवर गुजर चुका है, तो राइट नाउ छोटो टी इज 1 आवर. अभी हो गया 1 आवर 2 सेकेंड्स, अभी हो गया 1 आवर 4 सेकेंड्स. समझ में आ रही है बात? जब लेक्चर खत्म हो जाएगा तो छोटो टी विल बी इक्वल टू बड़ो टी. तो छोटो टी इज रेंजिंग फ्रॉम 0 टू बड़ो टी, बट बड़ो टी इज कॉन्स्टेंट. बोलो
ये सब कॉन्सेप्ट्स की वजह से आपको फिर समझ ही नहीं आते क्वेश्चन एग्जामिनेशन में. थियरी में तो हम लिख लेंगे, थियरी में कोई बड़ी बात नहीं है. ये समझ गया ना, उसका वेक्टर फॉर्म लिखते हैं. पे अटेंशन ओवर हियर, इसका वेक्टर फॉर्म जो बनेगा वो इंस्टेंटेनियस बनेगा, बिकॉज इंस्टेंटेनियस में टाइम इंटरवल छोटू सा होता है. इसको लिखेंगे ओमेगा इंस्टेंटेनियस बार, पे अटेंशन, डेल्टा थीटा बार बाय डेल्टा टी, लिमिट डेल्टा टी टेंड्स टू जीरो विच इज डी थीटा बार बाय डी टी. ये उसका वेक्टर फॉर्म. मैं एक्सप्लेन करता हूं, मैथमेटिक्स का लिमिट्स ऑफ कंटिन्यूटी का लैंग्वेज है. ओमेगा बार, ओमेगा से क्या बन गया, ओमेगा बार विच इज डेल्टा थीटा बार बाय डेल्टा, डेल्टा मतलब छोटू सा, और छोटू सा में वेक्टर लिखना है. डेल्टा टी, मैथ्स वालों ने क्या बताया, लिमिट डेल्टा टी टेंड्स टू जीरो मतलब इस कंडीशन में डेल्टा टी इज टेंडिंग टू जीरो मींस व्हाट, टाइम इंटरवल इज वेरी वेरी इनफाइनाइटेसिमल, वही तो लैंग्वेज यूज कर रहा है. This whole function can also be written as d theta bar by dt. Means it is the first derivative of theta with respect to time. बेटा अगर theta t square होगा, omega क्या बनेगा? 2t. अरे भाई. अगर theta t cube होगा, 3t. पता तो लग गया आपको क्या बड़ी बात है. But this is which form? This is which form? Scalar. ये कौन सा form था? जल्दी बताओ. ये कौन सा फॉर्म है? ये वेक्टर फॉर्म है इसका. वेक्टर फॉर्म मतलब दो चीजें होगी, मैग्नीट्यूड होगा एंड डायरेक्शन होगा. इसके पास मैग्नीट्यूड होगा एंड डायरेक्शन होगा. कैन आई से इट इज अ वेक्टर फॉर्म? वेक्टर के पास मैग्नीट्यूड एंड दूसरा वाला क्या, डायरेक्शन. एंड द डायरेक्शन इज अगेन गिवन बाय राइट हैंड थंब रूल. राइट हैंड थंब रूल क्या कहता है? इधर हम लोग फिर से आते हैं. इधर सुन, इमेजिन एक्सेलरेशन होल्ड इन द राइट हैंड, फिंगर्स कर्ल एंड द थंब स्ट्रेट. इफ द फिंगर्स कर्ल डिनोट द सेंस ऑफ रोटेशन, देन द आउटस्ट्रेच्ड थंब गिव्स द डायरेक्शन ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एज वेल एज एंगुलर वेलोसिटी. तो एंगुलर वेलोसिटी भी यही डायरेक्शन में रहेगा. एंटी क्लॉकवाइज अपवर्ड, क्लॉकवाइज डाउनवर्ड. सर ये तो बात समझ नहीं है. थीटा की तो बात समझ में आएगी. ऊपर जा रहा है तो एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो ऊपर, क्लॉकवाइज जा रहा है तो नीचे. ये थोड़ा यार फीलिंग नहीं आ रहा है. बराबर है, यू शुड गेट द फीलिंग एट लीस्ट, वी अंडरस्टैंडिंग है. अदरवाइज ऊपर ऊपर से तो सब लोग याद कर लेते. मैं आपको ये डायग्राम दे दो, आपको सब समझ जाएगा. लीनियर मोशन की बात करता है. एक पार्टिकल है, डिस्प्लेसमेंट इधर है, वेलोसिटी किधर है? वेलोसिटी किधर है? इधर है. इसको इससे कंपेयर करो ना, डिस्प्लेसमेंट कहाँ है? ऊपर. तो वेलोसिटी भी कहाँ रहेगा? ये देखो ना, ये तो अंडरस्टूड बात है कि भाई डिस्प्लेसमेंट अगर ऊपर है, ऊपर मतलब एंटी क्लॉकवाइज है, तो ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी क्या रहेगा? एंटी क्लॉकवाइज ही रहना चाहिए ना. ओके, मतलब कोई भी अजीब आदमी रहेगा जो कहेगा जा रहा इधर है वेलोसिटी उधर है, ऐसा ही हो सकता. मतलब हम क्या कहेंगे कि थीटा ऊपर है, ओमेगा भी ऊपर है. अगर थीटा नीचे है तो ओमेगा भी नीचे है. कोई रूल लगाने की जरूरत नहीं है, लॉजिक ओनली. So this is about angular velocity, which is defined as rate of change of angular displacement with respect to time. Omega is theta by t in one revolution is 2 pi by t. क्या इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ? Omega is 2 pi n. What is 1 by t? Frequency. तो 1 by t is frequency ना. तो omega के दो formulas बनेंगे, 2 pi by t and 2 pi n, जो हम lecture number 2 में use करेंगे. This is for one revolution ना. One revolution. Omega instantaneous is delta theta bar by delta t, d theta bar by dt is vector, magnitude and direction is right hand thumb rule, and right hand thumb rule तो पता है हमको. Anti clockwise up and clockwise. कितने definitions पढ़े अब तक हमने? Radius vector, angular displacement, angular. Last definition which we are studying is. Listen over here, ना. One of the complicated definitions of circular motion. ये clear है? Angular acceleration. इसका word is alpha bar.
एस का जगह किसने ले लिया? थीटा ने। वी का जगह किसने ले लिया? ओमेगा ने। ए का जगह किसने ले लिया? अल्फा ने। और उसके सबके आगे वर्ड लग गया एंगुलर, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर एक्सेलरेशन। एस बार थीटा बार, तो ये कंडीशन ओबे करना चाहिए, छोटों के लिए होगा। वी बार ओमेगा बार, ए बार अल्फा बार। सर डेफिनेशन क्या? व्हाट इज ए का डेफिनेशन? एक्सेलरेशन का क्या डेफिनेशन? रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी। इसका डेफिनेशन मैं लिखूंगा रेट ऑफ, बोलो, एंगुलर वेलोसिटी। With respect to time, always it is there. मगर रुक जाओ, मगर रुक जाओ। मैं यहाँ पर इसको फिर से compare करते हैं linear motion से। कितने type के acceleration होते हैं? दो। एक होता है average acceleration। बात सुनो। Average acceleration का formula होगा change in velocity। याद है ये formula? V minus u by t. V is the final velocity, U is the initial velocity upon time t. या तो मैं इसको लिखता हूँ V final और लिखूंगा V initial, ठीक है ना? तो क्या problem है? So change in velocity upon time होगा average acceleration. और दूसरा वाला रहेगा instantaneous acceleration, which is rate of change of instantaneous velocity with respect to time. Instantaneous हमेशा छोटो time पर होता है ना, पता है ना भाई वाला? टाइम इंटरवल इज वेरी वेरी स्मॉल, इसमें बड़ो टाइम होगा। अच्छा, इसको कन्वर्ट करेंगे, अच्छा इसमें डायग्राम याद रखना, अभी बात सुनो, फिर से मैं दे रहा हूं। मैं आपको तीन सिनेरियोस देता हूं, आप मुझे डायरेक्शंस बताना। लीनियर की बात करते हैं, ये पार्टिकल जा रहा है कॉन्स्टेंट वेलोसिटी से। बेटा हाउ मच इज द एक्सेलरेशन? ये पता है कॉन्स्टेंट से जाएगा तो एक्सेलरेशन नहीं होगा, एक्सेलरेट कहां कर रहा है। पार्टिकल इधर जा रहा है वेलोसिटी से एंड एक्सेलरेशन भी यहां पर है, क्या होने वाला है? वेलोसिटी विल इंक्रीज विद रिस्पेक्ट टू टाइम, मतलब वी फाइनल विल बी बड़ो देन वी इनिशियल। बोलो, तो मैं यहां से एक रिजल्ट ड्रॉ कर सकता हूं कि अगर वेलोसिटी बढ़ेगा तो एक्सेलरेशन एंड वेलोसिटी आर देयर इन द सेम डायरेक्शन। बोलो, इसको कहते हैं पॉजिटिव एक्सेलरेशन। मैं पढ़ा है अगर बी और ए की डायरेक्शन में होते हैं तो स्पीड बढ़ता है। कोई बता सकता है इधर क्या होगा? नेगेटिव एक्सेलरेशन, रिटार्डेशन को बाद में नाम, इसको कहते हैं नेगेटिव एक्सेलरेशन। इधर द फाइनल वेलोसिटी विल बी लेसर देन इनिशियल वेलोसिटी। ये सब हम लोग रिजल्ट ड्रॉ करने के लिए बता रहे हैं कि अगर मैं कहूं स्पीड कम हो रहा है तो आप बोलेंगे ए और बी ऑपोजिट डायरेक्शन में होना बनता है। अगर मैं कहूं स्पीड बढ़ रहा है तो ए एंड बी आर देयर इन द सेम डायरेक्शन। मैं कहूं स्पीड कांस्टेंट है तो भाई आप बोलेंगे ए है ही नहीं, ये तो आना चाहिए, इट्स द बेसिक्स ऑफ योर काइनेमैटिक्स ऑफ लीनियर मोशन। अभी हम इसको कन्वर्ट करते हैं विच मोशन में? एंगुलर मोशन में, सर्कुलर मोशन में, कर्व लीनियर मोशन में हम लोग कन्वर्ट करेंगे इसको, ठीक है? I'll write over here, A का जगह ले लिया बेटा अल्फा ने, अल्फा, अल्फा एवरेज, what is that? ओमेगा फाइनल माइनस ओमेगा इनिशियल अपॉन टाइम टी। अरे सेम फॉर्मूला, अल्फा एवरेज। कोई बता सकता है इसका यूनिट क्या रहेगा? रेडियन पर सेकंड स्क्वायर, मीटर पर सेकंड स्क्वायर था, मीटर की जगह तो रेडियन हो गया। ये देखो ना, इसका रेडियन पर सेकंड है और अपॉन सेकंड उन पे काम रेडियन पर सेकंड स्क्वायर, प्लॉट टाइम पास थिंग्स, ये आना चाहिए। मगर ये स्केलर है, क्यों स्केलर है? बड़ो टाइम ना, ओमेगा 1 से ओमेगा 2 होने के लिए बड़ो टाइम है। अगर छोटा टाइम होगा तो बार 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 सब लिख लेना, आपको टेंशन नहीं। मगर आई एम कंसीडरिंग दैट दिस टाइम इज बिग। Now I will do instantaneous acceleration. Instantaneous angular acceleration alpha bar will be delta omega bar by delta t, where limit delta t tends to zero, which can also be written as d omega bar by वही format में लिखा ना, उधर देखो ना भाई, देखो
लिमिट डेल्टा टी टेंस टू जीरो मैक्स वाले क्या बता रहे हैं आपको कि टाइम इंटरवल बहुत छोटू सा है, जब टाइम इंटरवल इनफाइनाइट समय होगा तो ही तो वेक्टर बनेगा, एंड ये फॉर्म क्या बन जाएगा लिमिट से, डी ओमेगा बार बाय टी टी, दैट इज इट इज द फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ ओमेगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम। मतलब अगर ओमेगा आपके पास टी रेस टू फाइव है तो अल्फा क्या रहेगा 54, अगर ओमेगा आपके पास है 3 रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। बात समझ में आ रही है आपको? तो ये इंस्टेंटेनियस चीज है, हर मोमेंट पर चेंज होने वाली चीज है, और यही ये तो कौन सा फॉर्म दिया मैंने आपको, स्केलर फॉर्म। ये कौन सा फॉर्म बनेगा बेटा, वेक्टर फॉर्म। वेक्टर के बाद दो चीजें होगी, जल्दी बता दो, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। डायरेक्शन इज अगेन गिवन बाय राइट हैंड थंब रूल, मगर रूल चेंज हो रहा है यहां पर, थोड़ा एक्सेप्शन है। सुन लो, समझ गया ना, कोई बड़ी बात नहीं है, इट इज वेरी सिंपल, बट द रूल इज नाउ चेंजिंग। आई लव दिस, and we'll see some diagrams, why is the rule changing, what happened. सुनो बात है, मैं कहूँ ये सर्कल है, पार्टिकल इधर था एट टाइम जीरो, इधर ध्यान देना प्लीज, ए पर, यहां पर आ गया वो टाइम डेल्टा टी पर, उसने इतना एंगल ट्रेस किया डेल्टा थीटा, यहां से यहां तक ऐसे जा रहा था ए से बी, इधर उसका स्पीड था ओमेगा वन, इधर उसका स्पीड हो गया बेटा ओमेगा टू, बराबर है। कैन एनीवन टेल मी, नाउ फिर से रिवाइज करते हैं, कैन एनीवन टेल मी वेयर इज द डायरेक्शन ऑफ डेल्टा थीटा, वेयर इज द डायरेक्शन ऑफ डेल्टा थीटा, जल्दी बता दो, अपवर्ड्स। डायरेक्शन ऑफ डेल्टा थीटा बार इज अपवर्ड, वेयर इज द डायरेक्शन ऑफ डेल्टा ओमेगा बार, बिकॉज दिस डायरेक्शन में डेल्टा थीटा होगा डिस्प्लेसमेंट, उसी डायरेक्शन में डेल्टा ओमेगा भी होगा, तो एकदम क्लियर बात है, एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, हमको सबको दिखता है। वेयर इज द डायरेक्शन ऑफ अल्फा बार, तुम्हारा क्वेश्चन क्या होना चाहिए मालूम है, सर ओमेगा बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, एक मिनट, यू कैन नॉट आंसर माय क्वेश्चन वाज वेट, तुम्हारा क्वेश्चन होना चाहिए सर ओमेगा टू बड़ा है या ओमेगा टू छोटा है, अगर ओमेगा टू इज बिगर देन ओमेगा वन, देन ओमेगा एंड अल्फा आर देयर इन द सेम डायरेक्शन। डायग्राम ड्रॉ किया था, ओके, इफ वी एंड ए आर देयर इन द सेम डायरेक्शन वी विल इंक्रीज, और मैं अगर कहूं कि इफ ओमेगा टू इज लेस देन ओमेगा वन तो आप क्या कहेंगे, अल्फा विल बी देयर इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, ये इसके लिए और ये इसके लिए, ये कहां से आएगा, ये ऐसे आएगा ना, वी एंड ए, कैन आई से वी विल डिक्रीज विद रिस्पेक्ट टू टाइम, आगे जाके कम होता रहेगा, समझ में आ रही है बात। ओमेगा का बढ़ना का क्या एग्जाम्पल है, या ओमेगा का कम होना का क्या एग्जाम्पल है, गिव मी सम डेली एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल क्या है बेटा, आई एम स्टैंडिंग एट अ सिग्नल जीरो स्पीड, अचानक ग्रीन हो गया, मैंने एक्सेलरेटर दिया, बढ़ गया स्पीड, बढ़ गया एंड हम आगे बढ़ गए, इसका एग्जांपल क्या है, I see the red signal in front of me, I apply brakes and after some time the speed is going to become zero. Understand physics by examples, वरना ओके हवा में बात होगी। इसका एग्जांपल क्या है, ओमेगा का बढ़ना का क्या एग्जांपल है, डिग्री लेंगे। When the earth is near the sun. Okay, that is fine, but we'll see some daily examples. Okay, that will come in second chapter, बेटा gravitation. एक मिनट, अभी सब लोगों को पता नहीं। बेस्ट एग्जाम्पल इज फैन, फैन का जब स्पीड बढ़ाएंगे आप तो ओमेगा बढ़ेगा, तो उस समय अल्फा एंड डेल्टा ओमेगा विल बी देयर इन द सेम डायरेक्शन,
एंड फैन का अगर आप स्पीड कम करेंगे तो एट दैट मोमेंट ओमेगा ऊपर है बट अल्फा नीचे है प्रोवाइडेड दैट द फैन इज गोइंग एंटी क्लॉकवाइज. अगर फैन जो है क्लॉकवाइज जा रहा है और बढ़ रहा है तो बताओ कहां स्थिर होना मोमेंट्स. अरे थीटा ओमेगा अल्फा. अच्छा फैन क्लॉकवाइज जा रहा है बट स्पीड कम हो रहा है. व्हाट इज द पॉइंट? अल्फा इज ओनली अपर बाकी दोनों कंपोनेंट्स नीचे. अच्छा मैं कहूं कांस्टेंट ओमेगा से जा रहा है. ओमेगा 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 बोलो. देयर इज नो अल्फा देयर इज ओनली थीटा एंड देयर इज डेल्टा देयर इज ओमेगा. मतलब अगर सिर्फ ओमेगा से जा रहे हैं इधर देखो मतलब यहां पर ओमेगा है यहां पर भी ओमेगा है तो थीटा भी ऐसे रहेगा एंड ओमेगा भी ऐसे रहेगा. अल्फा कितना है यहां पर? सुनो बात इधर ये डेल्टा थीटा है इस अल्फा जीरो को हम कहेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. क्या कहेंगे बेटा इसको? इसको क्या कहेंगे? नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन NUCM UCM. नेचर में जितनी चीजें बनाई हैं सब UCM. मोशन ऑफ द अर्थ अराउंड द सन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन वी कंसीडर बिकॉज टाइम पीरियड इज 365 डेज. And we consider them not in elliptical orbit, but we consider them in circular orbit. It's in our portion. Then it's elliptical orbit. Barabar hai? Motion of the electron round the nucleus? Motion of the moon round the earth? Motion of the tip of the minute hand, or the hour's hand, or the second hand of the clock? Can anyone tell me what is the टाइम पीरियड ऑफ सेकंड हैंड ऑफ द क्लॉक? एक चक्कर कितना टाइम में काटता है वो? 60 सेकंड्स. ये सब आना चाहिए. टाइम पीरियड ऑफ मिनट हैंड 3600. टाइम पीरियड ऑफ आवर्स हैंड 12 आवर्स 43200 सेकंड्स. बराबर एक चक्कर कितना टाइम में लगाए? 12 आवर्स ना. 24 घंटे का कोई घड़ी नहीं होता है. अंडरस्टैंड? 12 आवर्स. So it is 43200. These all are uniform because they are periodic time. ये सब uniform circular motion. Next दो lecture तक हम uniform circular motion के बारे में dynamics पढ़ेंगे. कि इसको इसका कारण क्या है ऐसे घूमने का? सीधा जाओ. किसने बोला तुमको गोल गोल घूमने के लिए? The particle can go straight also, no? So the whole dynamics of circular motion UCM will be studying. And the last two lectures will be studying about non-UCM. Non-UCM कहाँ मिलता है? जो ओमे हाँ फैन तो होता ही है. और कभी नोटिस किया है किधर? मिक्सर में. ओके. हैव यू फेल्ट non-uniform circular motion ever? वेरी गुड. सेम यू नो जॉइंट भी आप जब बैठेंगे ओमेगा चेंज होता रहेगा. पूरा सेलवर जो है ना वो non-UCM से भरा हुआ है. अगर नॉन यू सी एम नहीं रहेगा तो आपको मजा ही नहीं आएगा. क्या हो रहा है ऐसे ही को कांस्टेंट से घूम रहा है. I don't want you to do that. ओमेगा बढ़ेगा ओमेगा कम होगा ऐसे ऊपर जाते जाते ओमेगा बढ़ता है फिर कम होता है फिर बढ़ता है फिर कम होता है फिर बढ़ता है. सो दैट इज व्हाट दैट इज नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. एंड बिकॉज ऑफ दैट वी गेट एक्साइटमेंट इन द स्टमक ना. सूडो फोर्सेस वाला एक्टिंग. इधर कुछ नहीं यूसीएम में मजा नहीं आएगा. Okay, so we are going to study uniform circular motion also and non-uniform circular motion also.